We are going to give a brief and in detail idea about GATE exam for CSNIT and all the related career opportunities after GATE exam that you all must be aware for choosing the right career path. So let's start. GATE, that is Graduate Aptitude Test in Engineering, is an all India level exam mainly conducted for the students who want to pursue the master's degree or want to go in the research field after completing their bachelor's degree program. It is basically a computer-based online exam. It is being conducted every year in the second or third weekend of February across multiple cities. And talking about the exam pattern, the duration of exam is of 3 hours and total of 65 questions are asked that comprises of total 100 marks. And the paper has two sections. The first one is having 10 questions which are from aptitude and English, having 5 questions of 2 marks and 5 questions of 1 mark. And the other section that we say comes from engineering mathematics and subject specific questions that has 55 questions, and out of which 25 are of 1 mark and 30 are of 2 mark. Next slide. And talking about the types of question, the first type of questions is, we already know, like MCQ, in which we will be given 4 options out of which we have to choose the first one correct answer. And the second one is MSQ, that is multiple select question, in that we have 4 options and there can be more than one possible answer to each question. And the third one is NAT, that is numerical answer type question, in which we have to write the correct numerical answer to a question. And for marking scheme, we know that MCQ question which can be of 1 mark and 2 mark. So for each correct answer, 1 mark is awarded and 1/3 mark will be deducted for every wrong answer. And for 2 mark question, for each correct answer, 2 mark is given and 2/3 marks will be deducted for every incorrect response. And one more thing is to add here is that there is no negative marking for MSQ and numerical answer type question. Okay. And talking about the eligibility criteria, like who can give this exam? Students who are currently studying in their third year or higher year, or even completed any undergraduate degree program in engineering, technology, or architecture, even science, commerce, art, are eligible for appearing in the GATE. And talking about the minimum age limit or eligibility criteria, there is like no criteria for that. You can give you can give this exam, okay? And who conducts GATE? It is being conducted jointly by the ISC and 7 IITs, which includes IIT Roorkee, Delhi, Guwahati, Kanpur, Kharagpur, Madras, and Bombay. And we know that the last year, GATE 2022, it was conducted by IIT Kharagpur, this year. And the next year, GATE 2023 will be conducted by IIT Kanpur. ऑल्सो इसमें एक चीज होती है कि जैसे आईआईटी खड़गपुर आपने बोला कि 2022 में मतलब कराया था, बट ऐसा नहीं होता कि पेपर वही सेट करता है, पेपर सारी आईआईटीज मिलके सेट करते हैं, तो ऐसा जैसा कोई पैटर्न नहीं होता कि जैसे इस बार आईआईटी केजीपी ने कराया, 8 साल पहले आईआईटी केजीपी ने कराया था, तो पैटर्न कुछ सिमिलर होगा क्वेश्चन पेपर में, ऐसा कुछ नहीं होता, सारे आईआईटीज मिलके ही पेपर बनाते हैं. सो ये चीज़ लोगों के बीच में बहुत ज़्यादा डाउट होता है कि लोग ऐसे पैटर्न बनाने लगते हैं कि 8 साल पहले खड़गपुर ने कराया था तो ऐसा होगा, फिर अब ऐसा होगा, बट ऐसा कुछ नहीं. लाइक क्वेश्चन जो सेट किए जाते हैं वो सब मतलब मिलके करते हैं, ये चीज रहती है. शेयरिंग स्टॉप हो गई क्या सिटी? हाँ, शेयरिंग स्टॉप हो गई है. ओके ग्लिच आ गया. Now visible? Yes, now visible. And now talking about the opportunities from GATE,
The first one is like we can pursue a master's degree from top institutes like ISC, IIT and NITs. For doing that, we must have to crack gate. And after cracking gate, we can say that this can lead to a better chance of placement into top companies like Google, Microsoft, Samsung. And apart from that, these institutes also provide a stipend of approx 12,400 per month additionally to the students pursuing M.Tech. And for there are two categories to pursue M.Tech. The first one is TA, that is teaching assistant, that is of 2 years, and the second one is research assistantship, which is called RA for IIT Bombay only, and for other institutes it is called MS, that is also 3 year. Okay, सो वाइल डूइंग योर एम टेक, आपके पूरे एम टेक में आपको हर महीने 12,400 रुपये मिलेंगे, और यूजुअली आप मान सकते हो कि सारे IITs की फीस अप्रॉक्सीमेटली पर सेमेस्टर 40,000 के आसपास ही होती है। मतलब एट दी एंड आपने ज़्यादा ही कमा लिया होगा स्टाइपेंड से, मतलब आपकी एम टेक लगभग फ्री ही होने वाली है। और TARA में आपको बहुत लोग कन्फ्यूज़ होते हैं, इसलिए मैं थोड़ा और स्पेसिफाई कर दूँ। TA टीचिंग असिस्टेंट जो 2 साल में, उसमें क्या रहता है कि जैसे आप किसी कॉलेज में TA हो, तो आपको उस प्रोफेसर के अंडर में कोई काम करना पड़ता है। जैसे मान लो आप उसके लेक्चर्स ही लेने हैं, एक वीक में पर्टिकुलर आवर्स रहते हैं, इतने आवर्स आपको देने हैं कॉलेज को, उसके लिए आपको स्टाइपेंड मिलता है। मतलब कुछ काम तो करना पड़ता है। और जो रिसर्च असिस्टेंट है, उसमें प्रोफेसर के अंडर आपको एक प्रोजेक्ट असाइन किया जाता है, उस पर आपको काम करना पड़ता है, तो उसके लिए आपको 12,400 मिलते हैं। एंड सेम सेम गोज फॉर MS कोर्स। नाउ यू कैन कंटिन्यू। Okay, so talking about MBA from NITI Mumbai, in this program we train the students in technology as well as management. तो लाइक नीति मुंबई से अगर MBA कर लिया है तो मान लो कि 40 LPA का पैकेज तो मिल ही जाएगा, और उससे अबव भी हो सकता है, क्योंकि ऑब्वियसली वहाँ पे कंपनीज बहुत मैनेजमेंट स्किल्स होती है और टेक्नोलॉजी दोनों स्किल्स सिखाई जाती है, तो अमेजोन, गूगल ये कंपनीज में जाना वहाँ से बहुत ईजिली हो जाता है हमारे लिए. एंड नेक्स्ट स्लाइड. एंड द नेक्स्ट करियर अपॉर्चुनिटी इज लाइक डूइंग PhD, विच इज़ ऑफ 5 ईयर, एंड वी कैन हैव अ स्टाइपेंड ऑफ अप्रॉक्स 25K पर मंथ फ्रॉम दैट. एंड दोज हु वॉन्ट टू डू रिसर्च दे कैन ऑब्वियसली गो फॉर PhD फॉर दैट पर्पज. एंड द थर्ड फोर्थ वन इज जॉब्स एट PSUs, लाइक पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग. PSUs आर दी कंपनी दैट आर ओन्ड बाई इंडियन गवर्नमेंट, एंड मोर देन 50 PSUs रिक्रूट स्टूडेंट्स थ्रू द गेट एग्जाम फॉर टेक्निकल रोल्स. एंड वी कैन से दैट द स्टार्टिंग सैलरी फॉर PSUs रेंजेस फ्रॉम 6 LPA टू 14 LPA. एंड सम ऑफ द PSUs दैट रिक्रूट फॉर कंप्यूटर साइंस आर IOCL, ONGC, BharatNet, ISRO, DRDO. ओके, नेक्स्ट ऑल्सो स्लाइड. बार्क और DRDO इसरो, ये अपना अलग टेस्ट भी लेते हैं, गेट का स्कोर को काउंट करते हैं, प्लस अपना एक टेस्ट अलग लेते हैं, प्लस इंटरव्यू अलग। तो इन तीनों चीज़ों को वो ओवरऑल सम करके फिर आपको रिक्रूट करते हैं। और मैक्सिमम लोग जो रहते हैं वो ट्राई करते हैं, मतलब PSU उसमें कम ही जाते हैं कंप्यूटर साइंस स्पेसिफिकली। बाकी अदर ब्रांचेस में तो PSU एक तरह से जन्नत है, जैसे हमारे लिए गूगल है वैसे उनके लिए PSUs है। बट कंप्यूटर साइंस स्पेसिफिक के लिए PSUs मतलब स्टूडेंट स्टूडेंट पे डिपेंड करता है वो जाना चाहता है नहीं जाना चाहता, बट मैक्सिमम लोग प्राइवेट सेक्टर की तरफ ही जाते हैं, PSUs कम ऑप्ट करते हैं। बट बहुत अच्छी जगह है, बहुत अपॉर्चुनिटीज मिलती है अगर आप अपने कोर फील्ड में जाना चाहते हो। हाँ, लाइक जिसको रिसर्च में जाना तो वो ऑब्वियसली इसी को चूज करता है, लाइक ईसरो और DRDO को इनको. और लाइक फिफ्थ अपॉर्चुनिटीज MS फ्रॉम फॉरेन यूनिवर्सिटी. एंड लाइक टॉप यूनिवर्सिटीज लाइक नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ सिंगापुर, दे एक्सेप्ट द एडमिशन थ्रू मास्टर प्रोग्राम थ्रू गेट ओनली. ये भी बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी, जिसके अब्रॉड में पढ़ना हो, MS करना हो, क्योंकि वहाँ पे बेटर अपॉर्चुनिटीज हैं यहाँ से. इवन डायरेक्ट एडमिशन मिल जाता है अगर आप सिंगापुर और जर्मनी में पढ़ना चाहते हो, तो डायरेक्ट एडमिशन भी मिलता है गेट स्कोर पे। हाँ, या थैंक यू श्रुति। ओके. फर्स्ट ऑफ ऑल इंट्रोड्यूसिंग माई सेल्फ, आई एम भरत पुकले, करेंटली अ कंप्यूटर साइंस स्टूडेंट इन थर्ड ईयर इन हिंदुस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी। सो बेनिफिट्स ऑफ गेट डिस्कस करते हैं। सबसे पहले गेट का सिलेबस ही इतना वास्ट है कि आप एट दी एंड जब गेट के सारे सब्जेक्ट्स एक वन बाय वन पढ़ते जाओगे ना, तो आपके कॉन्सेप्ट इतने क्लियर हो जाएंगे सब्जेक्ट्स में
कि मतलब एकदम कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी आ जाती है, क्योंकि गेट आपको इन डेप्थ पूछता है हर चीज़ इन डेप्थ पूछता है। आते हैं 65 क्वेश्चन ही, उसमें से 10 क्वेश्चन तो एप्टीट्यूड के होते हैं, तो 55 क्वेश्चन से होते हैं। वो एक एक क्वेश्चन आपके हर सब्जेक्ट को इन डेप्थ चेक करता है, आपके कॉन्सेप्ट, तो आपके कॉन्सेप्ट तो अच्छे से क्लियर हो जाते हैं। दूसरी चीज़, आपके यूनिवर्सिटीज, ये जो आपके सब्जेक्ट होते हैं, ये काफ़ी मैच करता है ये सिलेबस आपके यूनिवर्सिटी एग्जाम से, तो यूनिवर्सिटी एग्जाम्स में भी आपको बहुत हेल्प करता है अगर आप गेट की प्रिपरेशन करते हो। और जो प्लेसमेंट का सिलेबस होता है, प्लेसमेंट में क्या होता है, डेटा स्ट्रक्चर, एल्गोरिदम वगैरह, तो वो चीज़ भी गेट के सिलेबस में कवर हो जाती है। तो एक तरह से सबसेट हुआ, गेट के सिलेबस में बहुत सारी चीज़ें कवर होती थी, ये भी एक बहुत बड़ा बेनिफिट है। और एक इम्पॉर्टेंट चीज़ जो काफ़ी लोगों को मालूम नहीं होती, कि आपने गेट दिया इस साल, तो आपका जो गेट स्कोर कार्ड है वो 3 साल तक वैलिड रहेगा। अब बोले 3 साल तक वैलिड होने का मतलब क्या है, इसका मतलब ये कि आपने इस साल गेट दिया, तो आप 2 साल बाद भी किसी IIT में एडमिशन के लिए अप्लाई करोगे उस पर्टिकुलर गेट स्कोर से, तो आपको भी एडमिशन मिल सकता है, काउंसलिंग में बैठोगे तो। ये फायदा है। जैसे लोगों को लगता है थर्ड ईयर में गेट दिया मैंने, फिर फाइनल ईयर में दूंगा, तो एडमिशन का प्रोसेस वगैरह कैसे रहेगा, तो आपने थर्ड ईयर में दिया, आपको एक गेट स्कोर असाइन होगा, लेट अस सपोज 900, तो और गेट स्कोर बाय द वे 1000 में, 1000 के अंडर होता है, मतलब एक पर्टिकुलर उनका फॉर्मूला होता है जिससे गेट स्कोर कैलकुलेट किया जाता है, वो आप गूगल कर लेना, आपको पता पड़ जाएगा। तो उस पर्टिकुलर गेट स्कोर के हिसाब से वो होता है, क्या बोलते हैं, सीट अलॉटमेंट होता है, तो वो उस गेट स्कोर आपका 3 साल के लिए वैलिड रहेगा, जब भी आप काउंसलिंग में बैठोगे तो वही गेट स्कोर यूज़ कर सकते हो। इसमें एक और चीज़ है, PSUs 3 साल तक वैल नहीं करती, वो करंट ईयर का ही गेट स्कोर एक्सेप्ट करती है, सारी PSUs। अब एक बहुत बड़ा क्वेश्चन आता है, प्लेसमेंट करें या गेट करें, इट इज़ टोटली अप टू यू। अगर आपको आपको फाइनेंस सबकी अलग अलग कंडीशंस होती हैं, फाइनेंशियल कंडीशन नहीं हो तो आप गेट को आइडिया ड्रॉप कर सकते हो, क्योंकि आपको भी पता है गेट अगर आप करोगे तो 2-3 साल तो एटलीस्ट आपको लगेंगे मास्टर्स प्रोग्राम करने में, कम से कम 2 साल तो लगेंगे ही लगेंगे। और कुछ लोगों की फाइनेंशियल कंडीशन होती है, नहीं एक्सेप्ट करते, तो वो प्लेसमेंट के लिए जाते हैं। और गेट किसके लिए बहुत एडवांटेजियस है, जैसे जेई मेंस जिसका खराब गया, मैक्सिमम लोग का जेई मीन्स किसका, जेई मीन्स या जेई एडवांस, जेई किसका निकलता है, केवल 20-30-40 हज़ार लोगों का, बाकी जितने भी 10 लाख लोग देते हैं वो सब तो बाहर हो जाते हैं, तो उनकी भी वो होती है कि यार मुझे अच्छे प्रेस्टिजियस कॉलेज से पढ़ना है, अच्छे कॉलेज से पास आउट होना है। अच्छे कॉलेज का वो ही अलग होता है, क्या बोलते हैं, फील ही अलग होता है, उसके अंदर जो एटमोसफियर होता है वो अलग होता है, आपको जैसे लोग मिलते हैं, जैसे पीयर्स मिलते हैं, वो पूरा एटमोसफियर ही डिफरेंट होता है, तो इसलिए लोग गेट प्रेफर करते हैं। इट्स अप टू यू, आपको क्या चूज करना है, प्लेसमेंट चूज करना है या गेट चूज करना है। ठीक है, अब गेट के बारे में इतनी बातें कर ही लिया, तो थोड़ा सिलेबस डिस्कस करते हैं, बट कंप्यूटर साइंस IT का ही, बिकॉज हम CSE के हैं। सो एप्टीट्यूड आपको पता है ये 15 मार्क्स का होता है। एप्टीट्यूड मैं बोल सकता हूँ कैट लेवल का नहीं होता, इजी लेवल का होता है, इजी टू मॉडरेट लेवल का होता है, मॉडरेट भी नहीं कहता मैं तो, इजी बोलूंगा उसको, इतना बेसिक एप्टीट्यूड होता है। टेक्निकल सेक्शन बाकी 85 मार्क्स का होता है, जैसे 100 मार्क्स का क्वेश्चन है तो 85 मार्क्स का टेक्निकल सेक्शन बचा। टेक्निकल सेक्शन में क्या क्या पार्ट्स आते हैं, सबसे पहले डिस्क्रीट मैथमेटिक्स, जो आपने शायद 3rd सेम में पढ़ा होगा, डिस्क्रीट मैथमेटिक्स। फिर उसके बाद सी प्रोग्रामिंग, और गेट केवल सी प्रोग्रामिंग सपोर्ट मतलब अलाउ करता है, बाकी प्रोग्रामिंग भी कर सकते हैं, बट मतलब गेट अलाउ नहीं करता बाकी प्रोग्रामिंग, केवल सी प्रोग्रामिंग सब सिलेबस में है गेट के। डेटा स्ट्रक्चर एल्गोरिदम जैसे डिस्कस किया हमने, प्लेसमेंट्स में भी बहुत काम में आने वाला है। कंप्यूटर नेटवर्क्स एक ऐसा सब्जेक्ट है, मतलब बोल सकते हैं कि गेट के सिलेबस में सबसे बड़ा सिलेबस इसी सब्जेक्ट का है, सबसे इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट है, और सबसे ज़्यादा थ्योरेटिकल और कॉन्सेप्चुअल बेस्ड है, सबसे इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट। ऑपरेटिंग सिस्टम भी बहुत अच्छा सब्जेक्ट है, जो गेट में काफ़ी अच्छे से पूछा जाता है न्यूमेरिकल्स के तौर पर। डिजिटल लॉजिक से एक छोटा सिलेबस वाला सब्जेक्ट है गेट की परस्पेक्टिव से, और वो ऐसा सब्जेक्ट है कि आप इसके क्वेश्चंस इसका अच्छे से कर लोगे सारा, तो क्वेश्चंस बनेंगे, क्योंकि कंप्यूटर नेटवर्क और ऑपरेटिंग सिस्टम में आप श्योर नहीं हो कि आपने पूरा पढ़ लिया है, फिर भी आपके क्वेश्चन बनेंगे, क्योंकि गेट एक ऐसा एग्जाम है, जैसे इस साल जो ऑल इंडिया रैंक 1 था उसके 80 मार्क्स में उसको ऑल इंडिया रैंक 1 मिल गया, मतलब 100 मार्क्स का पेपर है, जो रैंक 1 ला रहा है उसके भी 80 ही मार्क्स आ रहे हैं, मतलब इतना ज़्यादा कॉम्पिटिटिव है। ऑल इंडिया रैंक 10 70 मार्क्स पे, 10 मार्क्स का फर्क, मतलब एक एक आधे आधे नंबर पे ही रैंक 5, 2-2, 3-3 हज़ार स्किप हो सकती है आपकी, अगर आप एट दी एंड बात करोगे तो।
तो इसलिए बहुत ज़्यादा ऐसा पेपर है जिसको आप टाइम मैनेज करके चलना पड़ेगा। 3 घंटे दिए हैं आपको 65 क्वेश्चंस के लिए, बोला अप्रोक्स, मतलब डिवाइड करोगे तो 3 मिनट पर क्वेश्चन, 3 मिनट पर क्वेश्चन अगर आपको किसी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में दिया जा रहा है, मतलब पेपर का लेवल तो अच्छा होने वाला है। कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन एंड आर्किटेक्चर, ये टोटली हार्डवेयर बेस्ड जो सब्जेक्ट होता है हमारा, वो है काफ़ी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है, जिसको कोर में जाना है। ऐसे जैसे एनवीडिया जैसी कंपनी है जो प्रोसेसर्स बनाती है, तो उस कंपनी में अगर आपको जाना है तो आपको COA बहुत स्ट्रॉन्ग करना पड़ेगा। काफ़ी हमारे सीनियर्स हैं जो एनवीडिया में हैं, और वो कहते हैं कि COA ऐसा सब्जेक्ट है जो बहुत ज़्यादा यूज़ होता है उनको, और थियोरी ऑफ कंप्यूटेशंस उसी से रिलेटेड, TOC। सिमिलरली DBMS, कंपाइलर डिज़ाइन और इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स, DBMS एक ऐसा सब्जेक्ट है जो आपका उसमें भी प्लेसमेंट्स में भी काम आएगा, बिकॉज डेटा स्ट्रक्चर एल्गोरिदम के बाद DBMS सबसे इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है प्लेसमेंट के लिए। कंपाइलर डिज़ाइन एक बोल सकते हैं POC का आगे का पार्ट है, और ये ऐसा सब्जेक्ट है जो इंटरेस्टिंग लगेगा जो कोड करते हैं लोग, जैसे क्योंकि कंपाइलर पे कोड करते हैं राइट, तो वही हमारा सारा सोर्स कोड को कन्वर्ट करता है मशीन लैंग्वेजेस में, मशीन जो अंडरस्टैंड कर पाया, तो वो कैसे प्रोसेस में कन्वर्ट होता है वो कंपाइलर डिज़ाइन में एक्सप्लेन किया गया। इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स हम खुद को लकी समझ सकते हैं क्योंकि हम कंप्यूटर साइंस में, और कंप्यूटर साइंस में इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स का बहुत कम सिलेबस है, लिटरली लिमिटेड, मतलब लिमिट कॉन्टिन्यूटी, डिफरेंशिबिलिटी, प्रोबेबिलिटी और डिफरेंशिबिलिटी वगैरह, मतलब इजी सा सब वो मैट्रिक्स भी है। बाकी बाकी ब्रांचेस में लिटरली M1, M2, M3, डिस्क्रीट सब है, तो हम इस टर्म से हमको लकी समझ सकते हैं खुद को। अब प्रिपरेशन कैसे करें, या तो सेल्फ कर सकते हो या तो कोचिंग कर सकते हो। सेल्फ किसको करनी चाहिए, जिसके पास टाइम है, टाइम का मतलब 2 साल, कम से कम 2 साल। जितना मैंने देखा है लोगों को, जितना मैंने अपने टीचर्स से सुना है, वो 2 साल की प्रिपरेशन लगती है अगर सेल्फ, क्योंकि आपको पहले रिसोर्सेज गैदर करने पड़ेंगे, सारे बुक्स, स्टडी मटेरियल, NPTEL से कोर्स, NPTEL के वीडियोज देखने पड़ेंगे, तो आपको रिसोर्सेज गैदर करने में ही बहुत टाइम लगता है, तो इसलिए कम से कम 2 साल। और सेल्फ से भी होता है, काफ़ी लोग हैं जिन्हें सेल्फ स्टडी से निकाल, और अगर आपके पास लिमिटेड टाइम है, 1 ही साल है, या आपको लगता है कि आपको गाइडेंस की ज़रूरत है, तो कोचिंग लो, बस सिंपल। तो किसी के पास कोई क्वेश्चंस हो या कोई डाउट पूछना चाहता हो, कुछ ही पूछ सकता है। एक और ऐड पॉइंट ऐड करूँ मैं यहाँ पे, जैसे हाँ सेल्फ की बात हो रही थी, तो जो फर्स्ट और सेकेंड ईयर वाले बच्चे हैं तो उनके पास अभी टाइम बहुत है। अगर वो अभी से डिसेंट अमाउंट ऑफ टाइम अगर वो रोज देंगे तो उनके लिए राइट सेल्फ में भी काफ़ी सेल्फ प्रिपरेशन इनफ है उनके लिए, और राइट कोचिंग की जरूरत नहीं है। जो बच्चे फोकस्ड और कॉन्फिडेंट है अपने आप में, और राइट कोचिंग उन इवन बच्चों को लेनी कोच चाहिए कॉलेज क्योंकि में भी आप अच्छे से ध्यान दोगे, लेक्चर सुनोगे, तो उससे भी हो जाएगा। क्योंकि ऑब्वियसली सिलेबस तो काफ़ी मैच ही कर रहा है। राइट टीचर्स का दिमाग खाओ, टीचर्स से करो। टीचर्स भी काफी अच्छे सपोर्टिव है, मतलब जिनको प्रिपरेशन कर अभी से जाके बात करो, योगराज शर्मा सर है और जगदीश सर है, इन सब की गाइडेंस लो। किसी और का कोई डाउट हो तो चैट बॉक्स में डालो या तो पूछ भी सकते हो ऐसे। शायद ही कोई गेट के बारे में डिस्कस करता है, इसलिए अभी पूछ लो। क्योंकि हमारे टाइम में हमें इतना अवेयरनेस नहीं थी, लाइक हमने खुद से सब कुछ किया था, चीजें हाँ ढूंढी थी। और अगर तुम लोग चाहते हो कि और भी आगे हो गेट के बारे में तो पूछ लो, और भी कुछ चीजें पूछना हो तो। हाँ बिल्कुल, मतलब अगर तुम अपने रेज्यूमे में डालते हो ना कि मैंने गेट क्वालिफाई किया है, या एटलीस्ट देखो इंजीनियरिंग कर रहे हो तो गेट तो देना ही चाहिए, क्योंकि गेट आपके ऑब्वियसली कॉन्सेप्ट चेक करता है। अगर आपने 4 साल की इंजीनियरिंग में एक भी सब्जेक्ट ऐसा है जो मास्टर नहीं करा, तो फिर क्या करिए आपने इंजीनियरिंग। और गेट में ऐसा है कि 15 मार्क का तो एप्टीट्यूड हो गया, बाकी मैथमेटिक्स हो गया, तो एक तो गेट की कट ऑफ इस बार 25 गई थी, तो एप्टीट्यूड 15 मार्क्स का, 10 मार्क्स का आपका मैथ, तो 25 मार्क्स तो वैसे ही हो गए। तो क्वालिफाई करने के लिए आपको एटलीस्ट एक सब्जेक्ट में तो मास्टरी करनी पड़ेगी, और अपने 4 साल की इंजीनियरिंग में एक सब्जेक्ट में मास्टर नहीं किया तो मतलब क्या ही किया। और प्लेसमेंट्स में आपको रेज्यूमे बनाना पड़ता है, बस रेज्यूमे में मेंशन कर देना कि गेट में क्वालिफाई किया, तो बहुत वो रहता है। और जैसे प्लेसमेंट्स की बात हो रही, तो प्लेसमेंट्स में भी CS फंडामेंटल्स होते हैं ना, जैसे DBMS हो गया, अपना कंप्यूटर नेटवर्क हो गया, DSA, ये सब तो कॉमन है। तो ये उनको तो पढ़ाई करोगे वैसे प्लेसमेंट के लिए, तो ऑब्वियसली जब थोड़ा सा करे तो इन डेप्थ नॉलेज तो गेट के बारे में भी हो ही जाएगी। तो गेट का जो स्कोर कार्ड है ना, तभी वैलिड होता है जब हम कट ऑफ निकाल पाते हैं। तो 25 राइट
और 30 मार्क्स लाना तो बहुत इजी है इसमें, तो स्कोर कार्ड तो वैसे ही आ जाता है। अब स्कोर कार्ड आ गया है तो हम अब ऑब्वियसली रिज्यूमे में डाल सकते हैं कि हाँ हमने निकाला था गेट। और अमित, ईसीई से हम है नहीं क्योंकि गेट एक ब्रांच स्पेसिफिक सबको है, एग्जाम है, तो इसी के बारे में कुछ कमेंट नहीं कर सकते। अगर आपको इसके बारे में और पता करना है तो आप यूट्यूब पे भी जा सकते हो, इसी का सिलेबस गूगल कर सकते हो, आईआईटी की वेबसाइट पे इसी का सिलेबस है विदाउट गेट। भरत सर, हम लोग कहाँ से स्टडी मटेरियल करेक्ट कर सकते हैं? यार स्टडी मटेरियल का तो ऐसा है कि आप सब्जेक्ट स्पेसिफिक कर सकते हो, जैसे डिस्क्रीट उठाया, डिस्क्रीट की जो स्टैंडर्ड बुक्स है उससे पढ़ सकते हो, और अगर आपको नोट्स चाहिए तो मैं नोट्स दे सकता हूँ, और एक मैं लिंक दे देता हूँ नोट्स का। ये नोट्स है, इसमें सारे सब्जेक्ट के नोट्स हैं और ए टू जेड जितना रिक्वायर्ड है उतने कवर्ड है, तो इससे पढ़ सकते हो। और इससे सफिशिएंट नहीं लगता, जैसे किसी सब्जेक्ट में आपको इन डेप्थ पढ़ना है, एनपीटीएल पे जाओ, एनपीटीएल पे पर्टिकुलर फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ के लेक्चर्स डले होते हैं, सॉरी इंडियन आईआईटीज़ के लेक्चर्स डले होते हैं, तो वो हाँ आईआईटीज़ के लेक्चर्स रहते हैं उसमें जा सकते हो, एमआईटी के वेबसाइट पर जा सकते हो, एमआईटी में इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी एमआईटी है उसके डले हुए होते हैं, उससे कर सकते हो। तो सब्जेक्ट हाँ, स्पेसिफिक ढूंढना पड़ेगा। हाँ एनपीटीएल के कोर्सेज भी काफ़ी सही रहते हैं अगर प्रिपरेशन हाँ करनी है गेट के लिए। तो राइट राइट, वो जिस भी टाइम बहुत में जो अच्छा। सब्जेक्ट है तो उसका भी एनपीटीएल कोर्स खोल के देख लो और साथ में उसकी प्रिपरेशन हो जाएगी, तो वैसे ही एक साथ सब्जेक्ट में उठाओ, चलता एंड है टू एंड सबका। कवर करो, क्योंकि तुम्हें पता है तुम्हें मार्क्स ऐसा, ये सब्जेक्ट ये पूरा ऐसा नहीं है कि आपको पूरा सिलेबस कवर करना है, ये ऐसा एग्जाम है जिसमें आपको एक चीज़ करनी है बट बहुत अच्छे से करनी है, क्योंकि उसमें इन डेप्थ पूछेंगे आपको, जैसे मैंने बताया 80 नंबर आए ऑल इंडिया रैंक वन के, तो आप सोच सकते हो डिफिकल्टी लेवल। तो हर एक सब्जेक्ट में आपको नॉलेज होनी चाहिए, अच्छे से कॉन्सेप्ट क्लियर होने चाहिए बस। हाउ टू प्रिपेयर फॉर कैंपस प्लेसमेंट विदाउट गेट। कैंपस प्लेसमेंट के लिए तो मैं सिंपल सी बात बोलूँगा, एप्टीट्यूड होता है, एप्टीट्यूड अच्छे से करो, डेटा स्ट्रक्चर एल्गोरिदम स्ट्रॉन्ग करो बस, अगर सर्विस बेस में जाना है। हाँ अगर प्रोडक्ट बेस में जाना है तो डेटा स्ट्रक्चर एल्गोरिदम करो, अच्छे प्रोजेक्ट्स बनाओ, रेज्यूमे स्ट्रॉन्ग करो, बस डन। किसी को और कुछ पूछना है? दार ला देना। सर, जैसे 1 साल गेट दिया और उसके बाद जो उसका स्कोर आया, फिर हर साल तो पासिंग मार्क्स तो हर बार, मतलब हर बार तो कट ऑफ अलग अलग जाती होगी, हाँ तो जब 3 3 साल तक वैलिड रहता है तो कैसे देखते हैं उसमें, हर साल के हिसाब से देखते हैं? कट ऑफ क्लियर करने से कोई तुम्हें कुछ मिलना तो है नहीं, मतलब देखो जैसे मान लो इस बार 25 की कट ऑफ गई थी, तुम्हें पर्टिकुलर गेट स्कोर अलॉट हुआ, फिर नेक्स्ट ईयर क्या हुआ कि कट ऑफ गई 29, तुम बोलोगे यार मेरी तो कट ऑफ पिछली बार कुछ और थी, इस बार कुछ और है, बट जो गेट स्कोर असाइन होता है ना, अब जैसे तुम्हारे कट ऑफ के आसपास के नंबर थे, तुम्हें गेट स्कोर असाइन होगा 100, 200, 300, 400, इसके आसपास असाइन होगा, तो इस गेट स्कोर से तो तुम्हें कुछ मिलना भी नहीं है, ना आईटी ना ट्रिपल आईटी, कुछ नहीं मिलना सारे जो। और एक और हाँ ये चीज़ बताना भूल गया, तुम्हें अगर ओल्ड आईआईटी चाहिए, ओल्ड आईआईटीज एज इन बॉम्बे, दिल्ली, मद्रास, रुड़की, खड़गपुर और कानपुर, ये 6 को मैं मानता हूँ कि अच्छी आईआईटीज, तो इन 6 आईआईटीज में एडमिशन चाहिए तो ऑल इंडिया रैंक 300 के अंडर लगानी पड़ेगी, तभी कुछ 300 400 एट लास्ट 500 मान सकते हो अगर लक अच्छा है तो। और आईआईएससी बैंगलोर एक ऐसी इंस्टीट्यूट है जो ऑल इंडिया रैंक 1 से ऑल इंडिया रैंक 30 तक खत्म हो जाती है, वो इंटरव्यूज भी लेती है, वो अलग बात है, और तो इसके अंडर लानी पड़ती है। और जो गेट स्कोर आपने बोला कि थर्ड ईयर में मान लो ले आए हम एक्स वाई जेड गेट स्कोर ले आए, तो अगले साल कैसे एप्लीकेबल होगा, जैसे इस साल मैंने दिया गेट और जो पिछले साल दे के आया है, दोनों के पास स्कोर कार्ड होगा राइट, दोनों की मान लो 500 500 स्कोर कार्ड है, तो दोनों एक ही लेवल पे हैं, क्योंकि गेट स्कोर जो है वो ऐसे फॉर्मूले से कैलकुलेट होता है जो सबको एक ही लेवल पे ले आता है, जैसे हमने परसेंटाइल सिस्टम देखा था कि परसेंटाइल सिस्टम जेई मेंस में जैसे अलग अलग शिफ्ट में दिया था, फिर भी सबका परसेंटाइल में लिया है जिससे लेवल अप हो जाता है कि हाँ इसमें कम नंबर आया, इसमें ज़्यादा, इसमें डिफिकल्टी हार्ड थी, तो वैसे ही गेट स्कोर भी कैलकुलेट होता है। तो गेट स्कोर मान लो किसी का 500 है,
दूसरे का 501 है, इरिस्पेक्टिव ऑफ द ईयर 501 वाले को सीट मिलेगी। ठीक है आलोक? हाँ, उसमें नंबर ऑफ स्टूडेंट्स अपीयर जो होते हैं ना, उसके बेसिस में भी होता है हाँ चीज़। यस सर। और सर मतलब इसका पेपर पेपर पैटर्न मतलब क्या होता है, मतलब ऑफलाइन होता है, ऑनलाइन होता है, अदर अदर शिफ्ट्स में होता है, या फिर एक साथ ही होता है सबका? दो शिफ्ट्स में होता है, जो फर्स्ट वीक ऑफ फेब्रवरी होती है ना उसमें होता है हमेशा, फर्स्ट वीक ऑफ फेब्रवरी के वीकेंड में। और पेपर पैटर्न ऑनलाइन ही होता है, जैसे जेईई मेंस का दिया था ना कंप्यूटर पे, वैसे ही हाँ, होता है। वो कंप्यूटर बेस्ड ही होता है। सेंटर पे जाना पड़ता है, आयन डिजिटल जोन ही मिलता है मैक्सिमम, वहाँ पे जाके कंप्यूटर पे होता है। तो पूरा मतलब एक बार में ही हो जाता है या फिर मतलब कई शिफ्ट में होता है, जैसे जेईई मेन का कई शिफ्ट में होता था ऐसा कुछ? नहीं, एक ही शिफ्ट में होता है ये पेपर। 3 घंटे का होता है, एक शिफ्ट में देना होता है। मतलब तुम ऐसी बात कर रहे हो क्या, एडवांस में जैसे फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ के अलग अलग होते हैं वैसे बात कर रहे नहीं, ये 4 दिन हो? में होता है ये, सैटरडे संडे एक वीक, फिर अगले वीक सैटरडे संडे, इस बार भी ऐसे हुआ था। बट कंप्यूटर साइंस का यूजुअली फर्स्ट वीक में ही एक ही दिन पे दोनों हो जाते हैं, जैसे फर्स्ट जैसे हाँ, फिफ्थ ऑफ एक ही फिफ्थ दिन में होगी। 2 शिफ्ट में, जिसका फर्स्ट शिफ्ट में होगा 3 घंटे का उसमें, और फिर जिसका सेकंड शिफ्ट में होगा वैसा। हाँ हाँ सी एस का एक बार में हो जाता है, बाकी पूरा पेपर 4 दिन तक चलता है लगभग, 2 वीक में। हाँ, 2 वीक सारे ब्रांचेस का होता है ना, इसलिए वो उसी में। सर इसमें गेट स्कोर के बेसिस पे मतलब कैसे वो कैसे देखते हैं, जैसे आपने बताया कि 500 के अंदर अगर रैंक आती है तो आप आईआईटीज में जा सकते हो, फिर एनआईटीज वगैरह का क्या क्राइटेरिया रहता है, अदर जो प्राइवेट कॉलेजेस जो देते होंगे उनका क्या रहता है, पीएसयू वगैरह में जाने का क्या रहता है, कि मतलब कितनी अच्छा रैंक के अंदर आप आते हो तो पीएसयू ले सकते हो? ठीक है। सबसे पहली बात, इसमें मान आपने गेट दे दिया, आपका स्कोर कार्ड आ गया, ठीक है। उसके बाद क्या प्रोसीजर रहता है, जो पीएसयूज रहते हैं, अगर आप बहुत अच्छी रैंक है तो वो खुद ही आपको कांटेक्ट करते हैं, आपके पास मेल आ जाता है कि एक्स वाई जेड पीएसयू से आपको एक ऑफर है, आप आइए इंटरव्यू दीजिए और सिलेक्शन लीजिए। काफ़ी में तो इंटरव्यू भी नहीं होता, कुछ कुछ बोलती है कि हाँ चलो इंटरव्यू ले लेते हैं, फॉर्मेलिटी कर लेते हैं, तो मेल आता है। दूसरा क्या होता है कि कुछ कुछ आईआईटीज, एडमिशन प्रोसेस की बात कर रहा हूँ मैं, कि कुछ कुछ आईआईटीज इंटरव्यूज भी लेती हैं, जैसे मैंने टीएआरए का बताया था, टीचिंग असिस्टेंट डायरेक्ट एडमिशन होता है मैक्सिमम आईआईटीज में, बट कुछ कुछ आईआईटीज टीए के लिए भी इंटरव्यू लेती है, और आरए के लिए तो इंटरव्यू होता ही होता है, मतलब एमएस के लिए वो तो इंटरव्यू होता ही होता है, भले आपकी रैंक खराब है, मान लो आपकी रैंक आई 1000 के आसपास, फिर भी आपको आईआईटी बॉम्बे मिल सकता है। बोलो कैसे, वो एमटेक आरए रिसर्च असिस्टेंट में मिल सकता है, अगर आप फिर आपका गेट स्कोर मान लो 1000, सॉरी रैंक आई 1000 के आसपास, फिर आपने अप्लाई किया आईआईटी बॉम्बे के लिए, वो बोलते हैं ठीक है आपको एक एंट्रेंस टेस्ट देना पड़ेगा, तो वो आईआईटी बॉम्बे बुलाते हैं आपको, आपको एक एंट्रेंस टेस्ट लिखना पड़ता है, अगर आप उसमें क्वालिफाई करते हो, उस एंट्रेंस टेस्ट के मार्क्स प्लस आपका गेट स्कोर दोनों कंबाइन होते हैं, आपको एक ओवरऑल मार्क्स मिलते हैं, उसमें लिस्ट निकलती है, जो उसमें टॉप 25-50 बच्चे होते हैं उनको इंटरव्यू के लिए कॉल किया जाता है, इंटरव्यू होता है बेस्ड ऑन गेट ही, तो उस इंटरव्यू के बेसिस पे फिर आपको एमएस और एमटेक आरए में एडमिशन मिलता है, ये मैं रिसर्च की बात कर रहा हूँ। तो ज़रूरी नहीं है कि बहुत ही मतलब जैसे 1000-1200 रैंक आई फिर भी ऐसा नहीं है कि नहीं मिल सकती आईटी, मिल सकती है बट रिसर्च अपॉर्चुनिटी मिलेगी उसमें, एमटेक आरए एमटेक टीए नहीं मिलेगा, एमटेक आरए या फिर एमएस मिल सकता है आपको। और जैसे टीए की बात करूँ तो टीए में तो डायरेक्टली एडमिशन देता है, आप उनकी काउंसलिंग वेबसाइट्स पे जाना पड़ता है, अलग अलग आईटीज खुद ही, वैसे तो आईटीज खुद ही अप्रोच करती है आपको अगर आपको गेट स्कोर अच्छा होता है तो, और अगर नहीं करती तो आप भी अप्रोच करते हो काउंसलिंग के थ्रू, कि काउंसलिंग में अप्लाई किया आपने, आपको सीट अलॉट होने तक आपको उसे आईटी से उसमें रहना पड़ता है, टच में रहना पड़ता है, ये प्रोसेस होती है, थोड़ा सा अलग होता है जेई मीन्स वगैरह से, जेई मीन्स आपको जोसा पे जाना पड़ता है, फिर काउंसलिंग के लिए अप्लाई करना पड़ता है, वो चूज़ करना पड़ता है क्या क्या, इसमें काफ़ी आईआईटीज आप ही को अप्रोच करती है अगर बहुत ही अच्छा होता है तो आपका स्कोर कार्ड। समझ गए या कुछ और यस पूछना है? सर। तो थर्ड ईयर में निकालना यार बहुत एक अच्छी बड़ी अपॉर्चुनिटी है, मतलब तो मैं अपने साथी बंदों को देखता हूँ, मेरे साथ में जो पढ़ रहा था उसकी ऑल इंडिया रैंक 10 आई है इस बार, तो
उस अब उसका क्या सीन है, वो बिल्कुल चिल है अब, उसको उसको पता है उसको आईआईटी में एडमिशन मिलना है, और जो बोलेगा वो आईआईएससी बोलेगा, आईआईएससी आईआईटी बॉम्बे बोलेगा, आईआईटी बॉम्बे, उसमें एडमिशन मिलना पक्का है। अब क्या कर रहा है, कुछ नहीं, बस चिल है, मजे कर रहा है, डेवलपमेंट करना है डेवलपमेंट कर रहा है, प्लेसमेंट आ रही है प्लेसमेंट में बैठ रहा है, नहीं बैठना अपनी मर्जी है। तो थर्ड ईयर में मैं गेट निकल लूँगा ना तो बहुत एडवांटेज है, बहुत ज़्यादा, मतलब जैसे मेरा तो प्लान नहीं था और पता भी नहीं था, और रिसेंटली निकाला आईआईटी बॉम्बे ने नोटिस 2020 या 2021 में निकाला था कि थर्ड ईयर भी एलिजिबल है गेट देने के लिए। तो एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है थर्ड ईयर के लिए, सेकेंड ईयर से प्रिपरेशन शुरू करो तो आप थर्ड ईयर में इजीली निकाल सकते हो, इजीली थर्ड ईयर में निकाल लिया, फिर फाइनल ईयर में कोई टेंशन ही नहीं, ना तो प्लेसमेंट्स की टेंशन, ना आपको एंड सेम प्रोजेक्ट्स की टेंशन, कोई टेंशन नहीं, थर्ड ईयर में निकालो, फाइनल ईयर आराम से निकालो बढ़िया, आपको पता ही है आपको मिलने ही वाला आईआईटी, बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी थर्ड ईयर के लिए। थर्ड ईयर में नहीं निकला तो फाइनल ईयर तो है ही, थर्ड ईयर में देने में क्या जाता है, गेट तो देना ही चाहिए। आपके टेस्ट इंजीनियरिंग में क्या पढ़ा है वो टेस्ट होता है यार, सिंपल सी बात, इंजीनियर अगर इंजीनियर हो तो गेट तो देना ही चाहिए, गेट नहीं दिया तो फिर क्या मतलब, एक सब्जेक्ट भी ढंग से नहीं पढ़ा क्या? किसी के मन में कोई डाउट किसी से रिलेटेड अभी तक हमने जो डिस्कस किया? सर जो अभी मैंने मतलब जैसे आपने बताया कि अगर 1,000 के आसपास मतलब 500 के आसपास तक तो आईआईटीज मिल जाती है, फिर मैंने पूछा था कि पीएसयूज के लिए मतलब कितनी कितनी रैंक चाहिए पीएसयूज तो यार और अंडर एनआईटी हंड्रेड वगैरह में खत्म हो कम। जाती है, अंडर 50 मान लो तुम तो, क्योंकि उतनी सीट भी नहीं है। देखो पीएसयूज उतना लोग जाते भी नहीं है कंप्यूटर साइंस में, बाकी ब्रांच है तो इतनी भयंकर डिमांड है, इतनी भयंकर डिमांड है कि लोग देते हैं गेट पीएसयूज के लिए, क्योंकि उनके पास और कोई जॉब ही नहीं मिल रही है। मतलब फ्रैंकली बोलूँ तो मैकेनिकल और सिविल वगैरह में, अगर प्राइवेट सेक्टर में देखो तो जॉब बिल्कुल ख़त्म हो रही है। आईआईटीज में भी जो सिविल इंजीनियरिंग के बंदे होते हैं, जो मैकेनिकल के बंदे होते हैं, सब सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग पढ़ के कहीं अमेजोन माइक्रोसॉफ्ट गूगल में प्लेस्ड हैं, मैक्सिमम यही सीन हो रहा है। तो जो अच्छे बच रहे, जो कोर में जाना चाहते हैं, वो फिर पीएसयू ज्वाइन करते हैं पब्लिक सेक्टर में। तो और उसके लिए सीट्स बहुत लिमिटेड है तुम्हें भी पता है, क्योंकि वो डायरेक्ट ऑफिसर लेवल पे अपॉइंट होते हैं अपन। पीएसयू में जाना वैसे मतलब एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी तुम्हारे लिए, अगर जान मतलब तुम्हें पता है गवर्नमेंट ऑफिसर बनने का एक क्या रुतबा रहता है, अलग ही चीज़ है, तो वो तुम भी ट्राई कर सकते हो अगर बहुत अच्छी रैंक है। वैसे काफ़ी लोग ऐसा भी करते हैं कि जैसे 1 साल पीएसयू में ज्वाइन कर लिया, क्योंकि 3 साल तक वैलिड रहता है, फिर उसके बाद उसको वो कर दिया क्या बोलते हैं, 1 साल करी जॉब, जॉब छोड़ दी, फिर आईआईटी में एडमिशन ले लिया, एमटेक कर लिया, ऐसे भी करते हैं लोग काफ़ी। तो दोनों साथ साथ कंटिन्यू तो कर नहीं सकते सर। साथ साथ कहाँ कर रहा है, मतलब अभी पीएसयू ज्वाइन कर ली, 1 साल करी, 3 साल तक वैलिड रहता है गेट स्कोर कार्ड, अगले साल फिर अप्लाई कर दिया तो अगले साल उसके बाद एमटेक कर ली। सर जैसे आईआईटीज वगैरह में सीट्स कितनी रहती हैं एमटेक की? यूजुअली 30 to 50 रहती है टीए के लिए, और आरए के लिए भी इतनी रहती है 30-50। आईएससी में शायद 100-110 है शायद, जितना मुझे याद आ रहा है। देखो आईएससी और आईआईटी बॉम्बे लोगों के लिए दो सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है कि मान लो रैंक बहुत अच्छी आ रही है तो कौन सी चूज़ करें। तो आईआईटी बॉम्बे ज़्यादातर वो लोग जाते हैं जिनको एक तो आईआईटी का टैग चाहिए, प्लस आईआईटी बॉम्बे एक फील है अलग, सबको पता है, जो जेईई मेंस और एडवांस करते हैं उनको पता है। और आईएससी बैंगलोर एक इतनी इतना रिनाउंड इंस्टीट्यूट है, फिर भी लोगों को पता नहीं उसके बारे में। तो और इतनी अच्छी रिसर्च अपॉर्चुनिटी लाता है, इवन उनका प्लेसमेंट ही इतना खतरनाक होता है कि लोगों को पता ही नहीं उसके बारे में, मतलब जो बैंगलोर लोकलाइट्स रहते हैं उनको पता है आईएससी बैंगलोर कैसी इंस्टीट्यूट है, मतलब वो आईआईटी बॉम्बे से भी ऊपर है, फिर भी लोगों को नहीं पता, बहुत अच्छी इंस्टीट्यूट है, रिसर्च के लिए जिसको जाना है बहुत बहुत बढ़िया इंस्टीट्यूट, प्लेसमेंट भी बहुत बड़ा है। तो सर गेट के लिए मतलब एमटेक के लिए केवल गेट के थ्रू ही जाते हैं और या फिर कुछ अलग प्रोसीजर भी होता है गेट के अलावा? यार अगर तुम आईआईटी में हो ऑलरेडी तो फिर तुम डायरेक्ट
क्या बोलते हैं प्रोफेसर के अंडर में ही मास्टर्स कर सकते हो अगर आईआईटी में हो तो, और अगर आईआईटी में नहीं हो और ऐसी रिनाउंड गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट से करना है तो एमटेक तो गेट ही देना पड़ता है। सारे इंस्टीट्यूट केवल गेट का स्कोर एक्सेप्ट करती है। जैसे मैंने अभी भी देखा है कि मैक्सिमम यूनिवर्सिटीज मतलब जेई मेंस के थ्रू ही एडमिशन देती है, बहुत कम है जो डायरेक्ट एडमिशन देती है, वो तो मतलब बहुत ही नीचे वाले कॉलेज है वो डायरेक्ट एडमिशन देते हैं। बाकी सारे NITs, IITs, IITs सब सब जोसा काउंसलिंग से, और मेन स्पेशलिटी यही है IITs की कि डायरेक्ट एडमिशन होता नहीं है आपका, आपको किसी ना किसी कॉम्पिटिटिव से होके ही जाना पड़ेगा। तो सर जैसे अभी हमारे RJIT में जो EC और AU का एमटेक है तो ये किसके थ्रू लेता है, गेट के थ्रू यार क्या इनके बारे सर? में आइडिया नहीं है मुझे, ये लोग कैसे लेते हैं। रिनाउंड यूनिवर्सिटी वैसे भी फिर एमटेक अगर आपको ज़्यादा मतलब अच्छी यूनिवर्सिटी से करो तो ही फायदा है, नहीं तो फिर बीटेक में ही आपका उतना काम हो जाएगा जितना एमटेक की ज़रूरत ही नहीं। अच्छी अच्छी कॉलेज से करो तो ही फायदा है, नहीं तो कोई फायदा नहीं। सर जैसे गेट के बाद मतलब अगर हम लोग किसी सॉफ्टवेयर कंपनी में जॉब लेते हैं तो हाँ जैसे मैम ने बताया था 40 LPA या फिर 40 LPA से अब भी रहता है, हाँ तो मतलब सीधे वो मतलब कैसे, एज अ फ्रेशर फिर ट्रीट नहीं होते होंगे फिर वो तो? नहीं, उस पर भी डिपेंड करता है। देखो कुछ लोग ऐसे होते हैं जो ना मास्टर्स पहले बीटेक करा, पहले जॉब कर ली 2 साल, फिर एमटेक किया और फिर वहाँ पे गए, तो अगर तुम्हारे पास थोड़ा सा एक्सपीरियंस है और कंपनी आती है वहाँ पे प्लेसमेंट देने तो फिर वो डायरेक्ट तुम्हें SD1 की जगह SD2 भी अपॉइंट कर सकते हैं डायरेक्ट। मतलब पता होगा तुम्हें शायद SDs की स्टार्टिंग SD1 से होती है, फिर SD2, फिर SD3, ऐसी इनका लेवल होता है। तो वो फ्रेशर्स को SD1 अपॉइंट होता है ज़्यादातर, बट अगर आपके पास वर्क एक्सपीरियंस है तो आपको SD2 डायरेक्ट अलॉट होती है, बट SD2 आपको डायरेक्ट अलॉट हो सकती है विदाउट एनी वर्क एक्सपीरियंस अगर एमटेक में आपने एक फिनोमिनल वर्क कर रखा हो रिसर्च में या ऐसी किसी चीज़ में, तो डायरेक्ट आपको SD2 भी अपॉइंट हो सकता है। जैसे कुछ लोग बोलते हैं कि यार ये वेस्टेज ऑफ टाइम वगैरह है कि 2 साल आपने लगाया फिर भी आपको जॉब तो वही मिल रही है, बट ऐसा कुछ नहीं है। जैसे इस बार शायद 2021 का जो हाईएस्ट पैकेज गया था IIT गुवाहाटी से गया था, 2.2 CR ऊबर में गया था, वो एमटेक का ही बंदा था कंप्यूटर साइंस। तो मैक्सिमम जो 2 CR+ वाले पैकेज होते हैं वो एमटेक से ही जाते हैं, बट ये एक फैक्ट रोहित है कि नेगी सर, हाँ रोहित नेगी, तो ये एक फैक्ट है कि एमटेक के प्लेसमेंट्स बीटेक से कम होते हैं बट ज़्यादा अच्छे होते हैं, ये ज़रूर है। कम इसलिए बिकॉज ऑब्वियसली एमटेक कम बंदे करते हैं और वो एमटेक करने वाले आधे रिसर्च में इंटरेस्टेड होते हैं आधे प्लेसमेंट में, तो इसलिए आईटीज कभी ऐसा नहीं करती जैसे बाकी कॉलेजेस क्या करते हैं, जितने बैठे उसमें से रेशियो बताते इतने हुए, बट आईटीज कैसा बताती है जैसे 100 बच्चे हैं क्लास में तो उसमें से कितने प्लेस हुए, तो इसलिए उनका परसेंटेज डाउन रहता है, बट जबकि जितने प्लेसमेंट में बैठते हैं उससे ज़्यादा ही कंपनी जाती है। लास्ट टाइम 30 बच्चे बैठे थे और 110 कंपनी आई थी, गुवाहाटी की बात कर रहा हूँ, तो हर एक बंदे पे देख लो तीन तीन, मतलब उस बंदे का तो ऐसा है कि कंपनी अच्छा ये नहीं, नहीं भाई नहीं चाहिए अगली आओ अगली, अच्छा ये मज़ा नहीं आ रहा कंपनी का नाम बेकार है आगे, तो ऐसा सीन रहता है, इतनी ऑफर्स मिलते हैं आपको। अरे अभी तो तो सर फिलहाल प्लेसमेंट गिने की चुने का प्रोसेस मौका भी, है। हाँ तो प्लेसमेंट की प्रोसेस भी एमटेक के बाद कुछ बीटेक जैसी होती है या फिर कुछ डिफरेंट होती है उसमें? पूरी सेम डेटा स्ट्रक्चर एल्गोरिदम बिल्कुल टिप्स पे होना चाहिए और प्रोजेक्ट्स अच्छे होने चाहिए अगर प्रोडक्ट बेस में जाना है ऑब्वियसली, अगर गूगल अमेजोन माइक्रोसॉफ्ट में जाना है तो फिर डायरेक्ट दो दो तीन राउंड वैसे ही जैसे इसमें होते हैं बीटेक के जैसे प्लेसमेंट होते हैं वैसे ही एमटेक के भी प्लेसमेंट होते हैं, फर्क बस इतना है कि जो आपने प्रोजेक्ट बनाए होते हैं उसको इंडेक्स पूछ लेते हैं, वो भी नहीं पूछती क्योंकि कंपनी को देखो हायर करने आई है, उसको फर्क नहीं पड़ता तुम तो एमटेक की हो बीटेक की हो, उसको तो बस अपने काम कराना है। और अगर एमटेक से हो तुम वो तो और अच्छी बात है, उनको सेम ही पैकेज पे तुम्हें एमटेक वाला बंदा मिल रहा तो उठा लेती है उसको, तो तुम उससे नेगोशिएट भी कर सकते हो ना, पूछा वही जाता है डेटा स्ट्रक्चर एल्गोरिदम और प्रोजेक्ट्स।
सर एक डाउट था सर, अगर कॉलेज के एंड में हमें एक प्लेसमेंट मिल रही है और या एमटेक करें, अगर एक अच्छी प्लेसमेंट मिल रही है तो प्लेसमेंट छोड़ के एमटेक करें या फिर अच्छा तुम खुद ही सोचो, जैसे प्लेस अभी एट द एंड में प्लेसमेंट मिली मान लो 3.5 लाख की, राइट, चलो 5 लाख की ले लो तुम अगर बहुत अच्छे स्टूडेंट हो तो। 5 लाख की मिली, तुम क्या सोचते हो 2 साल बाद कितनी हो जाएगी वो 5 लाख? 10 लाख हो जाएगी, और क्या, यस सर 10 लाख हो जाएगी 2 साल में अगर स्विच नहीं करते, उसी कंपनी में रहते हो। और वही 2 साल में तुम्हें प्लेसमेंट अच्छी, एक तो तुम्हारे ऊपर एक अच्छी कॉलेज का टैग लग जाएगा, दूसरी क्या बात हो जाएगी कि तुम्हारे पास एक्स्ट्रा स्टडीज होगी, अच्छे प्रोजेक्ट्स होंगे, क्योंकि तुमने ऑब्वियसली किसी बहुत अच्छे प्रोफेसर के अंडर रिसर्च कर रखी है, तो वो एक एक्स्ट्रा चीज़ हो गई। प्लस तुम्हारे पास प्लेसमेंट के लिए ऐसी कंपनी आएंगी जो उसके मतलब ड्रीम कंपनीज, तो वो तुम्हें डायरेक्ट 25-30 LPA पे उठा लेगी, और यहाँ पे तुम अभी भी 10-12 के आसपास ही होगे। मैं मानता हूँ कंप्यूटर साइंस में एक ऐसा है कि आप स्विच करोगे साल भर में तो आपकी सैलरी 2 टाइम्स 3 टाइम्स बढ़ती है, ये बहुत लोगों के साथ होता है, वो भी कर सकते हो। तो दोनों, अब जैसे नहीं अच्छी यूनिवर्सिटी से नहीं कर रहे हो तो एमटेक मत करना, किसी मतलब का नहीं। अगर मान लो छोटी मोटी यूनिवर्सिटी से करने का कोई मतलब नहीं एमटेक, फिर तुम्हारी सैलरी उतनी होगी जितनी तुम्हारी अभी बीटेक के कंपनी ज्वाइन करने के बाद। एक सजेशन थैंक यू सर। सर, एमटेक के लिए आरजीपी भी सही यूनिवर्सिटी है? बीटेक कैसा लग रहा है तुम्हें आरजीपी से करके? सर अब बस समझ जाओ, आंसर मिल गया। हाँ देखो टीचिंग में जाना है तो कर लो, फिर यहीं के यहीं पढ़ाओगे। नहीं, टीचिंग नहीं सर। बस जॉब लेनी तो अभी अच्छे से, आगे गोल पर डिपेंड करता है, अगर तुम्हें प्राइवेट सेक्टर में जाना है तो टॉप आईआईटी से करो, वरना इन सब नॉर्मल प्रोफेसर जिसी हाँ जॉब लाइन में जाना है तो देख लो आरजीपीवी से। फिर PhD, फिर MTech, चलो ठीक है RGB से कर ले, फिर PhD अच्छे से कर लो। इवन रिसर्च के लिए तो कम रैंक भी आए तो भी आपका अच्छी IITs में हो सकता है, NIT से बहुत अच्छी है, वारंगल, ट्रिची, सूरतकल, ये भी बहुत तगड़ी तगड़ी NITs है, इससे भी कर सकते हो। IIITs हैदराबाद, बैंगलोर, ये भी बहुत रिनाउंड इंस्टीट्यूट्स हैं, सेम पैकेज मिलेगा आपको यहाँ से। बिट्स पिलानी, कुछ और, कोई भी डाउट, नोट्स की मैंने लिंक भी डाल दी है, किसी को चाहिए हो तो फिर से डाल देते हैं। सर कोचिंग इंस्टीट्यूट्स का मतलब क्या, मतलब कितना रहता है, कितनी किसका फीस वगैरह क्या रहती है, पढ़ाने का क्या स्ट्रक्चर रहता है? यार, कोचिंग का तो सीन ये है कि 1 लाख रुपए की भी है, 50 हज़ार की भी है, 30 हज़ार की भी है, डिपेंड करता है तुम्हें कैसा चाहिए। मतलब वो एक ऑफ द टॉपिक चीज़ हो गई, मतलब चलो फ्रेंकली बात करता हूँ, मेड इजी की भी आती है, तुम्हारी गेट, क्या गेट्स नेशनल कोर्सेज करके ऐसी, अनअकैडमिक हाँ अनअकैडमी, वो भी आती है, तो काफ़ी सारी कोचिंग रहती है। मैं तुम्हें मैसेज कर दूंगा कौन सी ज्वाइन कर सकते हो, तो कुछ भी ले सकते हो, वैसे ट्राई करना अन अकेडमी मत लेना। मैंने तो गेटेड डील की ले रखी है कोचिंग, तो उसका उसमें शायद 30-35 थाउजेंड फीस है, वही सबसे सस्ती और सही लगी तो मैंने वो ले ली। तुम देख लेना तुम्हें कौन सी सही लगती है, उसके हिसाब से लेना अगर लेना। किसी का और कोई डाउट हो तो अभी पूछ लो।
कुछ भी मन में डाउट आ रहा है यार, मुझे तो बहुत डाउट थे जब गेट के बारे में पता पड़ा था। तुम भी पूछ लो, डिसाइड करने में काम आएगा। ठीक है, फिर किसी को कोई डाउट नहीं है तो हम रैप अप करते हैं। कोई और डाउट है तो डीएम कर देना। ठीक है, थैंक यू एवरीवन। थैंक यू एवरीवन। थैंक यू। थैंक यू सर। थैंक यू मैम। थैंक यू सर। थैंक यू। थैंक यू सर। हैव अ गुड डे सर। थैंक यू सर। गीक्स नंबर रुक जाएंगे।